Assalamu alaikum, my dear student. Today we are going with the Internet of Things. Basically, in the previous video, we have gone with the technology, emerging technology nowadays. So, I have just gone with the introduction of five to four technology. Now, from that technology, I am taking out Internet of Things for you. And this is the topic related to your syllabus. So, let me start up with that. What is IoT? Internet, simple concept is that it is the Internet of Things. Okay, the abbreviation is telling that it is the Internet of Things. What is Internet? Internet is nothing but the connectivity of wireless network or network which is connected, or connection of network with a wire also. So what things are there with the Internet? The things, what does things आपको क्या समझ में आ रहा है? Things क्या चीज हो सकती है? Things कुछ भी हो सकती है, natural हो सकती है, man-made हो सकती है, कुछ भी हो सकती है. From this figure, what you understand? See here, everything is internet connected. Sometimes nowadays we have many of the technology which is related to the internet based, and that technology is called as Internet of Things. So let me start with the Internet of Things description. The Internet of Things or the IoT system of interrelated computing device, mechanical and digital machines, object, animals or people, they are provided with a unique identifier and they have the ability to transfer data over a network without requiring human to human or human to computer interaction. This is one of the technology we are going with the IoT. Nowadays we all know. यहाँ पे आपको जो इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्या समझ में आ रहा है, ये क्या बता रहा है? हर चीज़ इंटररिलेटेड है. विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटिंग डिवाइस से आपका इंटररिलेटेड है, मैकेनिकल से इंटररिलेटेड, डिजिटल मशीन उसमें होगा, एजेक्स होगा, एनिमल और पीपल, बहुत लोगों को कनेक्टेड करता है. विद अ क्या? एक यूनिक आइडेंटिफायर होता है, एक यूनिक आइडेंटिफाई कीज होता है जिससे आपको, अरे बहुत आसानी से एक डेटा को दूसरे तरफ भेजना, दूसरे डेटा को अपने तरफ आना, ये बहुत आसानी से करता है. यहाँ पे आपको किसी की नीड नहीं है, जस्ट यू हैव विदाउट द ह्यूमन टू ह्यूमन इंटरेक्शन नहीं है, ह्यूमन टू कंप्यूटर इंटरेक्शन नहीं है, बस इसको आप किस तरह से करते हैं? बाय द हेल्प ऑफ इंटरनेट बेस. Just nowadays many a things. Let me go up with your mobile system only. Or why to go with mobile? Nowadays you are seeing CCTV footage are there. Any crimes are there? We are connected to internet and every crimes of that recorded, and we can guess it out, and then we can catch the thieves. We can catch the thieves. This is how the Internet of Things are related. Now the second things point it is that. A thing is the Internet of Thing. A thing in the Internet of Thing can be a person with or का हार्ट आपका मशीन हो सकता है. अंदर कभी कभी आपने देखा होगा कि बहुत लोग ऐसा होता है कि किसी की जब कोई तो अंदर हम इम्प्लांट करते हैं कुछ बॉडी के अंदर, जैसे कि आर्टिफिशियल हार्ट स्पेस मेकर होता है जो हार्ट बीट को कंट्रोल करता है. ये भी किससे होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स. ऑटोमोबाइल हो सकता है, सेंसर हो सकता है आपका, या प्रेशर ट्रायर का प्रेशर हो सकता है, लो और हाई कर सकते हो. नेचुरल और मैन मेड ऑब्जेक्ट कैन बी असाइन विद एन आईपी एड्रेस, दैट इज अ इंटर प्रोटोकॉल एड्रेस. प्रोटोकॉल इज नथिंग गुड बट अ रूल्स एंड रेगुलेशन. और इंटरनेट मतलब रिलेटेड टू द रूल्स एंड रेगुलेशन एंड इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस इज गिवन, दैट इज एन आईपी एड्रेस इज गिवन विद अ सर्टेन डिजिट and is able to transfer your data over a network. Okay, it can transfer the data over a network. एक चीज़ याद रखना कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स इज नथिंग बट इट इज द रिलेशंस ऑफ ऑल द थिंग्स, वेदर इट इज नेचुरल, वेदर इज मैन मेड, विद अ यूनिक आइडेंटिफिकेशन आइडेंटिफायर वी आर हैविंग, एंड इट इज कनेक्टेड विद इंटरनेट विद द हेल्प ऑफ आई पी एड्रेस. ओके, नेक्स्ट of that we are going with. Now again the I have given with a simple example of the figure. This is Internet of Thing. A man is showing you that this is Internet of Things and so on. This figure help you out to understand that anything, all the things related to the man-made or natural is called an Internet of Thing. Now what does Internet Thing involves? Extending internet content beyond the standard device such as desktop.
आपका इंटरनेट आप ब्रॉडबैंड से भी हो सकता है, आपका इंटरनेट वायरलेस भी हो सकता है. नाउ इज वी आर हैविंग मोबाइल कनेक्शन इंटरनेट. आज जो टेक्नोलॉजी की यूज से क्या हो रहा है कि ऑनलाइन हम लोग स्टडीज कर सकते हैं. तो क्या विदाउट एनी ऑफ अदर मतलब चीज़ जहाँ हमें मैन टू मैन कन्वर्सेशन नहीं करना है, कुछ करना नहीं, मगर चीज़ें सब कुछ है विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट वी कैन वर्क आउट. तो एनी रेंज, कोई भी रेंज में कोई इंसान ऐसा अभी आज के ही इसी एपिडेमिक ईयर्स में ही देखिए ना जो हमारा 2020 चल रहा है, ये क्या चल रहा है. यहाँ पे ऐसा हो चुका है कि कोई भी इंसान अब अपनी पढ़ाई कैसे करेगा. तो वी आर गोइंग विद द ऑनलाइन सिस्टम. ऑनलाइन सिस्टम देन टीचर कैन इंटरेक्ट विथ यू थ्रू इंटरनेट, यू कैन इंटरेक्ट विथ टीचर थ्रू इंटरनेट, एवरीथिंग कैन बी डन. दिस इज एंड और इंटरनेट इनेबल फिजिकल डिवाइस एंड एवरीडे ऑब्जेक्ट्स दोनों को इंटरकनेक्ट करता है. ठीक है, दैट इज कॉल्ड एज इंटरनेट ऑफ थिंग. एम्बेडेड विद टेक्नोलॉजी दीज डिवाइस कैन कम्युनिकेट एंड इंटरैक्ट ओवर द इंटरनेट एंड दे कैन बी रिमोटली मॉनिटर एंड कंट्रोल. तो ये आप आराम से मॉनिटर भी कर सकते हैं, कंट्रोल भी कर सकते हैं. मोस्ट प्रॉब्ली आज की जनरेशन में आपने टेक्नोलॉजी को इतनी एडवांस देख चुके हैं, हम अपने मोबाइल से सेंसर को हमारे डिटेक्ट कर सकते हैं. हम अपने मोबाइल के अगर हमारे पास एक ऐप हुआ और हमने सीसीटीवी फुटेज अपने घर में या ऑफिस में लगाया हो, वो बस अपने मोबाइल से हम उसे हैंडल कर सकते हैं विथ हेल्प ऑफ इंटरनेट. और एसी वर्क हो, एयर कंडीशन हो, तो हम हैंडल कर सकते. तो ये है नाउ टेक्नोलॉजी जैसे जैसे एडवांस हो रहा है, तो आजकल हम लोग रोबोटिक बोल रहे हैं, आजकल रोबोटिक का ये चल रहा है, तो वो भी कर सकते हैं. हमारा बहुत कुछ एडवांस वर्जन पे आता है. नेक्स्ट एप्लीकेशन वे वी यूज इंटरनेट थिंग. पहला एप्लीकेशन बताया है स्मार्ट लाइटिंग, जो आजकल LED बल्ब से होते हैं, रंग बिरंगे डेन लाइट्स में यूज़ करते हैं, या हम लोग को तो LED लाइट्स आते हैं. आप लोग तो देखते हैं इल्यूमिनेशन ऑफ लाइट कंट्रोल ऑन द बेसिस ऑफ डे लाइट. फिर स्मार्ट थर्मोस्टैट्स भी होते हैं, तो जो मॉनिटर करते हैं आपके टेम्परेचर, होम टेम्परेचर. जैसे AC को मॉनिटर करना, हमको खाली बोलना भाई जस्ट गिव अ कमांड टू द इंटरनेट एंड इट विल बी एडजस्टिंग योर. तो ये बहुत अच्छे से स्मार्ट लॉक्स बन सकते हैं. क्या आजकल स्मार्ट लॉक है, देखा जाता है बहुत लोग ऐसा होता है कि बहुत कुछ ऐसा वैल्यूबल हो तो आदमी स्मार्ट लॉक सिस्टम रखता है, गैरेज डोर ओपनर रखता है, जिसमें पासवर्ड होता है, फेशियल एक्सप्रेशन होता है, थंब एक्सप्रेशन होता है, बहुत कुछ ऐसे है. रिकॉग्नाइजेशन मतलब क्या, आजकल फेशियल एक्सप्रेशन होता है, मोबाइल में सेंसर हमारा है, मोबाइल में हमारा हैंड्स का सेंसर चलता है, फेशियल एक्सप्रेशन का सेंसर चल रहा है, सिक्योरिटी कैमराज में भी हम देखते हैं, अलार्म अरेंज होता है, और कैमरा आइडेंटिफाई नॉन अननोन पर्सन एंड रेज अलार्म इन केस ऑफ सिक्योरिटी थ्रेट. ठीक है, स्मार्ट ट्रैफिक सिग्नल से दैट ऑल्सो बी कैन बी डन. सिग्नल दैट कैन एडजस्ट द टाइमिंग टू अकोमोडेट कम्युनिकेट एंड हॉलीडे ट्रैफिक एंड कीप आवर्स मूविंग. तो आप आजकल बहुत कुछ या इंटरनेट ऑफ थिंग्स से हम कर सकते हैं. सो होप यू अंडरस्टैंड दिस पार्ट. नाउ आई एम गोइंग विद द एडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट ऑफ थिंग. क्या एडवांटेज, पहला एडवांटेजेस क्या है? पहला है कि उसके पास एफिशिएंट रिसोर्स यूटिलाइजेशन का, हमारे पास अच्छे से रिसोर्स हमारा यूटिलाइज कर सकते हैं, किस तरह से हैंडल करना है, ये बड़ा अच्छा एडवांटेज मिल रहा है हमारे इंटरनेट ऑफ थिंग्स. सेकेंड इज मिनिमाइज ह्यूमन एफर्ट्स. अब हैज बी आर नॉट इन कॉन्टेक्ट ह्यूमन टू ह्यूमन, बहुत अच्छा है, एफर्ट्स है, घर पर बैठ के आराम से हम अपना काम भी कर सकते हैं. बहुत सारा चीज़ ऐसा होता है जो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से ये हो जाए कि हर चीज़ आज पहले कैसे थी टेक्नोलॉजी, हर चीज़ सोचना पड़ता था, ह्यूमन फिर उसको वर्कआउट करता था, हार्ड वर्क करने के बाद कुछ होता. पर यहाँ जब इंटरनेट ऑफ थिंग है तो हर चीज़ आसानी से मिल जाती है, आसानी से समझ में आता है. जैसे कि अगर शॉपिंग ही करना हो तो आप क्या करोगे, इंटरनेट में ही बैठ के ट्रैक किया, आपको कुछ ना कुछ इक्विपमेंट्स मिल गए. ठीक है, नेक्स्ट इज वॉट इम्प्रूव सिक्योरिटी. सिक्योरिटी का जैसे कि अलार्म सिग्नल जैसे हम बताएं आपको जैसे एप्लीकेशन में बताएं, तो आपका सिक्योरिटी सिस्टम भी इम्प्रूव हो रहा है. नेक्स्ट वी आर हैविंग इन्हांस डेटा कलेक्शन. आपके पास ना आप आराम से डेटा पूरा कलेक्ट करके उसको इन्हांस कर सकते हो. जैसे कि एक सिक्योरिटी थ्रेट्स हो, चाहे आपके लॉकर, हम डेटा कलेक्शन भाई कौन कब क्या कर रहा है सब पता चल सकता है, और इसको बहुत आसानी से आप यूटिलाइज कर सकते हो.
एंड लास्ट इज टाइम सेंस. सबसे मेन चीज होता है कि टाइम इज मनी. एवरी टाइम वी टेल एवरीवन. और ये अगर टाइम सेव होगा तो ऑटोमेटिकली हमारे लिए तो ये फिर इंटरनेट ऑफ थिंग्स ही इम्पोर्टेंस बन जाएगा. ये हर चीज़ अगर कॉन्सेप्ट जो काम हम 2 मिनट में कर सकते हैं और उसके लिए हम 10 मिनट लगा रहे हैं तो वो एक बड़ा प्रॉब्लम बन जाता है. मगर अगर टाइम कंज्यूम हो रहा है उसके बाद उस टाइम को हम किसी और चीज़ में यूटिलाइज कर सकते हैं. तो दैट्स अ गुड एडवांटेज ऑफ IoT. बट सम ऑफ द पार्ट दैट इट्स हैविंग अ डिसएडवांटेज ऑल्सो दैट एंड दैट डिसएडवांटेज ऑफ IoT इज फर्स्ट प्राइवेसी. यहाँ कभी कभी प्राइवेसी में प्रॉब्लम आने लगती है. सेकेंडली यू आर हैविंग अ कम्प्लेक्सिटी. अगर हमारा सही से कोई चीज़ कॉम्प्लेक्स मतलब क्या, वो सारा ऐसा होता है कि हम वो हमें आदत है सिंपल और नाइसली विच वी कैन अंडरस्टैंड दैट वी कैन वर्क आउट. अब अगर ज़रा सा कॉम्प्लेक्स हो गई और इंटरनेट थे IoT में ज़रा सा कॉम्प्लेक्स होता है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं कॉम्प्लेक्स होते हैं और उसे वर्कआउट करना भी बहुत मुश्किल होता है. तो कॉम्प्लेक्सिटी भी उसमें बहुत सारी होती है. ओके नेक्स्ट. सो यू अंडरस्टैंड व्हाट इज IoT. सो बेटा प्लीज गो थ्रू दिस वीडियो, मेक अ नोट ऑफ इट. इट विल बी हेल्पिंग यू इन फ्यूचर्स व्हेन यू आर गोइंग विद अदर courses or degrees, then you have this small knowledge will help you up to go up. So please subscribe my channel. Jazakallah khair.